की आपकी एडजस्टमेंट की थी या नहीं की? नहीं, मैं आज ही आई। अच्छा। आपने कहा था कि आज के बाद आना। नहीं आप सारे इस तरफ करें, कानून से करें, सीधा आपको सारे तरफ कानून से करें, सीधा हो जाएगा। बाजू सीधे रखें, गर्दन को ढीला छोड़ें, ऊपर रिलैक्स छोड़ने के बाद गर्दन टाइट, रिलैक्स छोड़ें। साइड करवट के ओके होगा। गर्दन ऊपर नीचे करें, देखें जो प्रेशर था रिलैक्स हुआ है, ठीक हो गया। दर्द है लेकिन प्रेशर कम हुआ है, जो प्रेशर पड़ रहा था, जो खिंचाव था वो कम हुआ है आपको। अभी उठें जरा, चेक करें कैसा लग रहा है। बेहतर लग रहा है, कैसा फील हो रहा है? पहले से बेहतर है, इस तरफ खिंचाव फील हो रहा है। बस यही चीज़ मैंने बताया था। वो इंशाल्लाह ठीक हो। हाँ।